दोस्तों इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ को कैसे बढ़ाएं। अगर दोस्तों आपके मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ बहुत ही कम आ रही है और दोस्तों आपको सुनने में बहुत ही परेशानी हो रही है, दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसी ट्रिक बताऊं जिससे दोस्तों आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ 500 गुना कर लोगे। अगर दोस्तों आप भी अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हो तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा ही देखना। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन ही प्रेस कर लेना जिससे हमारी आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। दोस्तों मेरा नाम है बलजीत और देखो बलजीत टेक्निकल। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर एप्लीकेशन के अंदर चले जाना है। दोस्तों प्ले स्टोर एप्लीकेशन के अंदर आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च करना है। देखिए दोस्तों ये आपको सर्च कर देना है वॉल्यूम बूस्टर। देखिए दोस्तों यहाँ पे वॉल्यूम बूस्टर को आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर आपकी ये वाली एप्लीकेशन आ जाएगी। दोस्तों आपको करना है आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। देखिए दोस्तों मैंने ये पहले से इंस्टॉल कर रखा है तो मैं दोस्तों मैं इसे ओपन करके बता दूंगा। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है। दोस्तों मैंने इसको यूज़ करा है। दोस्तों बहुत ही काम की ट्रिक है। इससे दोस्तों आपके मोबाइल की वॉल्यूम 500 गुना हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों मैंने ये पहले से इंस्टॉल इसको कर रखा है। दोस्तों मैं इसे ओपन करके बता देता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप इसे ओपन करोगे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। दोस्तों आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखा देगा सेटिंग्स वाला, आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना तभी बात आपके समझ में आएगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। दोस्तों आपको करना क्या है, आपको फिर से यहाँ पर एक ऑप्शन दिखा देगा सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसमें आने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। दोस्तों आपको करना क्या है, आपको तीसरा वाला जो ऑप्शन दिखा रहा है सबसे लास्ट वाला, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए दोस्तों आपके यहाँ पे 60% पे क्लिक होगा, 60% पे क्लिक होगा। दोस्तों आपको करना क्या, आपको यहाँ से इसको उठा के आपको 80 कर देना है। दोस्तों आपको यहाँ पे 80 ही करना है। दोस्तों आप यहाँ पे 90 और 100 मत करना। अगर दोस्तों आपने यहाँ पे 90 या 100 कर दिया तो आपके मोबाइल का स्पीकर ख़राब हो जाएगा। इसलिए दोस्तों आपको करना क्या है, आपको इस पर 80 पर ही क्लिक रखना है। 80 पे क्लिक करने का दोस्तों आपको करना क्या है, आपको एक सेटिंग और करनी है। उसके लिए आपको करना क्या, आपको बैक हो जाना है। बैक आने का दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। दोस्तों आपके सामने ये दो लाइनिंग आएंगी। दोस्तों आपको करना है, ये नीचे वाली लाइन है दोस्तों यहाँ पे लिखा बूस्ट, आपको इसको दोस्तों आपका यहाँ पे 0 पे होगा। दोस्तों आपको करना है, आपको इसे यहाँ पे 20 पे कर देना है। दोस्तों यहाँ पे दोस्तों आपको करना है, आपको इसको 20 से ज़्यादा नहीं करना है। अगर दोस्तों आपने 20 से ज़्यादा कर दिया तो आपके मोबाइल का स्पीकर ख़राब हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे नीचे देखिए दोस्तों यहाँ पे वार्निंग दी हुई है। देखिए दोस्तों यहाँ पे अगर आपने ज़्यादा कर दिया तो आपके मोबाइल का स्पीकर ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों आपको करना है, आपको पहले वाले पे कर देना है 80% पे। दोस्तों आपको पहले वाले पे 80 पे रखना है और यहाँ पे ये वाली लाइन को आपको 20% पे रखना है। इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप ये दो सेटिंग कर लोगे तो आपके मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ 500 गुना हो जाएगी। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए फ्रेंड्स अगली वीडियो मिलते हैं। जब तक थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।